Assalamualaikum. I am Sajid Hafiz Malik. I am a corporate trainer, language expert, motivational speaker, educational consultant, management and marketing professional. I have been the part of multiple national and multinational, and recently I am working with Government of Punjab and Azad Kashmir as a chief trainer and consultant. I got Presidential Excellence Award recently, and my domain and core specialty in soft skills. What I have seen as a teacher and trainer across the Pakistan, that students normally claim that we have done MPhil and PhD, but even then they are unable to speak a single word. They haven't confidence to face the audience. They are unable to diagnose how to reduce stress. So keeping view all these things, we would love to engage all the audience in this segment. And the name of the segment is Empowering Youth with Sajid Malik, with the collaboration of Asian Trade TV. At this time, I am really thankful to Asian Trade TV for their selfless contribution and facilitation, and hope it would be better for the society as well. Youth, basically, हमारी यूथ जो है, मैं ये समझता हूँ, बेसिकली ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, ये हमारा असासा है. यूथ तो ट्रेनिंग के अंदर काफ़ी अर्से से बहुत अच्छा काम हो रहा है, लेकिन अभी भी मैं ये समझता हूँ कि इसमें मज़ीद प्रोडक्टिविटी लाने की ज़रूरत है. उसकी वजह ये है कि बहुत सी जगहों पर जब जाने का इत्तेफाक होता है, तो हमें ये बात सामने आती है, लोग हमसे पूछते हैं, व्हेनेवर we plan to go somewhere as an interview, even then we are good in hard skills, even then we have good CGPA and grade as well, but even then we are unable to sell themselves, we are unable to expose. So to expose and to explore, one should be passionate, some kind of passion, some kind of patience. Yes, these are the things, these are the handy tools. We as a nation, we as a society, we are as a youth, we are dealing with the international challenges right now. For doing this, ये competitive market के अंदर अपने आप को move करने के लिए, अपने आप की जगह बनाने के लिए, one should be more productive, one should be more realistic, one should be more positive. So these are the skills. Or once someone got the job, but the next thing is जो हम देखते हैं कि job के मिलने के बाद how to retain and how to control the things. हमने वो चीज़ें हमें हासिल करनी होती हैं. तो जो सॉफ्ट स्किल्स के जो चैलेंजेस हैं, आज हम कोशिश करेंगे इस एपिसोड में हम आपसे वो डिस्कस करें कि सॉफ्ट स्किल्स बेसिकली हैं क्या, और उसके क्या चैलेंजेस हैं. और हमने एक सीरीज होगी जो हमने एशियन ट्रेड टीवी के साथ मिलकर फॉर्मुलेट की है आप लोगों के लिए, और जिसका फ़ायदा बरह रास्त आपको होगा. और मैं ये चीज़ आपको बतलाता चलूँ, ये हर हफ्ते इंशाल्लाह हमारी एक नई एपिसोड आया करेगी जिसमें हम डिफरेंट डोमेन्स पे बात करेंगे. जब हम सॉफ्ट स्किल्स की बात करते हैं, उसके चैलेंजेस की बात करते हैं, हम आपको सिर्फ इसको यही नहीं बताएंगे कि सॉफ्ट स्किल्स क्या है, बल्कि वी ट्राई टू गिव यू सम हैंडी टिप्स, सम प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस एज वेल. व्हाट बेसिकली इंक्लूड इन सॉफ्ट स्किल्स? कॉन्फिडेंस बिल्डिंग. हाउ बेसिकली व्हाट एवर यू हैव इन योर हार्ट, जस्ट टू पुल आउट, जस्ट स्पीक आउट द थिंग्स. The more to speak out, the more to gain confidence. What basically the communication? What exactly the corporate communication? How it develop? What is exactly the communication and how it comes through? These are the things. How to become a good leader, leadership, corporate leadership. What basically the stress management, anger management, conflict and negotiation management, relationship management. Uske alawa hum aapko discuss karenge ki ye jo सेल्फ पर्सनैलिटी असेसमेंट टूल्स होते हैं वो क्या होता है, सेल्फ मोटिवेशन टेक्निक्स क्या होती हैं. हम आपको बताएंगे करियर डेवलपमेंट क्या होता है, ये करियर बेसिकली क्या है, ये सारी वो चीज़ें जो हमारे यूथ चाह रही है. इट्स रियली अनफॉर्चुनेट. बेसिकली व्हाट आई हैव सीन एज अ ट्रेंड बाय माय नेकेड आईज व्हेन मूविंग इन द सोसाइटी एंड द यूनिवर्सिटीज, के हमारे यहाँ कोई ऐसा प्लेटफॉर्म जो कि यूथ के लिए होना चाहिए था, कि इवन देन आप देखिए, as for the hard skills are concerned, they are good in CGPA, but even then jab aap apne ko expose nahi kar pate to aap kya karte hain, when you are unable to expose and explore yourself, to aap depression ke shikar ho jate hain, aapke andar frustration aa jati hai. Yahi wajah hai ki hamare youth is pe pareshan hai. In cheezon ko buniyad banate hue humne is cheez pe gaur karte hue is cheez ka faisla kiya hai, hum us domain ko uthaye, us domain mein mehnat kare jo hamare students ki chahiye.
if you compare and contrast with the West, जो international challenges हमारे साथ हैं, आप हम देखिए हम कहाँ खड़े हैं। हमारे students के अंदर PhD कर लेने के बावजूद, MPhil कर लेने के बावजूद हमारे अंदर वो कमी रह जाती है, हमें पता नहीं होता कि हमारे strengths क्या है। बहुत सारे मौकों पे जब मैं ट्रेनिंग के लिए जाता हूँ डिफरेंट फॉर्म्स के ऊपर, एंड व्हेनेवर आई आस्क व्हाट द स्ट्रेंथ्स दैट यू हैव दैट अल्लाह ब्लेस यू, नो वे, या नो वे, हमारे पास कितनी स्ट्रेंथ्स हैं, क्या हम समझते नहीं हैं, हम लविंग हैं, हम केयरिंग हैं, हम जेंटल हैं, हम सिंपैथेटिक हैं, हम एनर्जेटिक हैं, हम डेडिकेटेड हैं, हम सिंसियर हैं, हम लॉयल हैं, हमें अपनी वीकनेस का पता नहीं होता। बड़ा ज़रूरी है हमारे स्टूडेंट्स को कि वो अपने आप को तैयार करें कि उनका स्ट्रेंथ एरिया क्या है, उनका वीकनेस एरिया क्या है, उन्होंने अपने स्ट्रेंथ को किस तरह रिटेन करना है और अपलिफ्ट करना है, अपनी वीकनेसेस को किस तरह कम करना है। येस, टू बिकम मोर प्रोडक्टिव, टू बिकम मोर पॉजिटिव, वन शुड इक्विप हिमसेल्फ फॉर द हैंडी टूल्स। सो दिस इज अ विश ऑफ द एशियन ट्रेड टीवी एंड मी, दैट कि हम अपनी नेशन को, अपने यूथ को उन सारे टूल्स पे गाइडलाइंस दें कि हमारे स्टूडेंट्स जब भी मार्केट को फेस करें, जब भी वो बाहर आए तो उनको अंदाजा हो। इवन के एक तो है इंटरव्यू, आपका फर्स्ट स्टेप, आपको जॉब मिल गई, सेकंड स्टेप के बाद पैनिक नहीं होना। उस पर हम आपको ये बतलाना चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप मैनेजमेंट क्या होते हैं, ये टीम बिल्डिंग क्या होता है, एक कैपेसिटी बिल्डिंग क्या होता है, किस तरह एक खास एटमॉस्फेयर के अंदर और इन्वायरमेंट के अंदर अपने आप को मनवाना होता है। यकीन जानिए, अगर हम अपने पर मेहनत नहीं करेंगे, अगर हम अपने पर आइडेंटिफाई नहीं करेंगे, हम पीछे रह जाएंगे। बड़ा ज़रूरी है हमारे लिए हम इन चीज़ों पे मेहनत करें। ये सारे एरियाज हैं जो कि मेहनत तलब हैं, लेकिन ये नामुमकिन नहीं है। हम आपके पास मौजूद हैं। If you have any comment and suggestion, you do comment. आपकी स्क्रीन में नीचे हमारा एड्रेस चल रहा है, उस पर आप हमें कॉमेंट कीजिए, हमें बताइए आपके क्या इश्यूज हैं। इंशाल्लाह हम आपको ना सिर्फ उसको सोल्यूशन देंगे बल्कि पूरा एक मैप देंगे कि आपको गाइडलाइंस देंगे, आपको अंदाजा हो कि उसमें आपने कैसे मेहनत करनी है और कैसे आपने उस मुश्किल से बाहर आना है। तो ये हमारा एक प्लान है अपने यूथ के लिए, आप लोगों के लिए। तो स्टे ट्यून विद एशियन ट्रेड टीवी। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट एपिसोड, नेक्स्ट वीक में, नेक्स्ट सैटरडे को आपके साथ हाजिर होंगे। और इन द एंड आई एम अगेन थैंकफुल टू फॉर द इनिशिएटिव ऑफ द एशियन ट्रेड टीवी विद द कोलैबोरेशन ऑफ अस, दैट कि ये चीज़ इंशाल्लाह हमारी यूथ की रिक्वायरमेंट भी थी, उनकी डिमांड भी थी, उनकी विश भी थी और हमारी गवर्नमेंट की भी ये विश है हम अपने यूथ को एम्पावर करें। बेसिकली यूथ एम्पावरमेंट विद साजिद मलिक, ये जो प्रोग्राम है इसका डिज़ाइन ही हमने ये किया है कि हम अपने यूथ को उस सारे हैंडी टिप्स दे सकें कि हमारे यूथ उसमें मायूस ना हो सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आएगा और हम आपके लिए मजीद मेहनत करेंगे और आपके सजेशंस हमारे लिए, हमारे लिए तकवीत का बायस होंगी, हमारे लिए रहनुमाई का बायस होंगी। इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते हमारी मुलाकात होगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।